हेलो फ्रेंड्स, आज हमने पीसी बिल्ड किया है Ryzen का पीसी बिल्ड विघ्नेश के लिए। ये गेमर है तो इनके लिए पीसी बिल्ड हुआ है। कॉन्फ़िगरेशन में आपको बता देता हूँ। Ryzen 7 9800X3D प्रोसेसर है इसके अंदर। मदरबोर्ड B850 गेमिंग X Wi-Fi 6E। रैम हमने यूज़ किया है 16 GB की 2 मॉड्यूल यूज़ किए हैं। DDR5 6000 FSB XPG की तरफ से 8 GB रैम है। 1 TB Gen5 SSD 990 EVO प्लस 850 डीप कूल का पावर सप्लाई यूज़ किया है और 5060 Ti 16 GB का ग्राफिक कार्ड यूज़ किया हमने इसके अंदर। डीप कूल का LE240 लिक्विड कूलर यूज़ किया है और चेसिस हमने यूज़ किया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से X6 विद 6 फैंस है ये और लिक्विड कूलर है। आप देख सकते हैं टोटल कितना सुंदर कैबिनेट लग रहा है ये टोटल बिल्ड मॉनिटर और कीबोर्ड माउस के साथ में बिल्ड हुआ है 2,30,000 का, जिसमें 2K मॉनिटर है। BenQ की तरफ से लास्ट में हम विघ्नेश को एक गिफ्ट भी दे रहे हैं, माउस पैड। अगर आपको भी ऐसे पीसी बिल्ड करना है तो आप आइए हमारे बेस्ट कंप्यूटर स्टोर पे और हमारी वेबसाइट buildmypc.in पे भी आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं और बिल्ड करवा सकते हैं।